अस्सलामुअलैकुम, मैं पीस बी अपॉन यू। यू आर वॉचिंग देवनार डायरीज़ और मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। इस वीडियो में इंशाअल्लाह मैं आपको खस्सी बकरों का लॉट बताऊंगा जो कि अवेलेबल है फॉर सेल राजस्थान अजमेर में। ये बकरे हमारे पंकज तौसिक भाई के हैं जो कि पीके गोट फार्म के ओनर हैं और इनका नंबर मैंने वीडियो में और डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो ये सारे सिरोही नस्ल के खस्सी बकरे हैं और इनकी डिटेल्स कुछ इस तरह से है। इनका वेट अराउंड 45 टू 90 प्लस केजी, तो कुछ बकरे इसमें 90 प्लस केजी के भी बकरे हैं और ये सारे जो है खस्सी बकरे हैं और बहुत ही अच्छे क्वालिटी में तैयार बकरे हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत बकरे हैं और बहुत ही वैरायटी ऑफ रेंज में है, यानी 45 से कम से मैक्सिमम 90 प्लस केजी के भी बकरे हैं इसमें। तो इनका जो प्राइस पंकज तौसिक भाई ने बताया है वो अगर कोई नग पे लेगा तो 15,000 रुपये की ये पट्टी है, 15,000 पर नग। और अगर कोई केजी से लेना चाहता है तो 280 रुपीज़ पर केजी पे ये बकरे मिल जाएंगे इंशाल्लाह। तो बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में और रीज़नेबल रेट में बकरे हैं। कोई अगर सिंगल या डबल बकरा लेना चाहता है तो वो भाई भी ले सकता है, लेकिन उसको पर्सनली जो है पंकज तौसिक भाई के फार्म पे विज़िट करना होगा। सिर्फ सिंगल 2 बकरे या 5 बकरों के लिए पंकज तौसिक भाई ट्रांसपोर्ट नहीं प्रोवाइड कर पाएंगे। अगर आप कम से कम 10 बकरों का लॉट लेते हैं तो इंशाल्लाह आपको पंकज तौसिक भाई ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड कर देंगे और ट्रांसपोर्ट के जो भी चार्जेस होंगे वो एक्स्ट्रा चार्जेस होंगे। तो बहुत ही अच्छी पट्टी, बहुत ही खूबसूरत तैयार बकरे और बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में। तो जल्द से जल्द पीके गोट फार्म के ओनर पंकज तौसिक भाई को कांटेक्ट कीजिए अगर आप इन बकरों में इंटरेस्टेड है। इसके अलावा जैसे कि हर वीडियो में मैं आपको बताते चले आ रहा हूँ कि चैनल पे प्राइज़ विनिंग कॉन्टेस्ट चल रहा है। उस वीडियो का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, तो उस वीडियो को भी देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्राइज़ विनिंग कॉन्टेस्ट में हिस्सा लेने की कोशिश कीजिए और प्राइज़ जीतने की कोशिश कीजिए। और जो कि आगे मैं आपको इंशाल्लाह बहुत से अच्छे वीडियो बताऊंगा जिसमें मुंबई में स्पेशली बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में बजट गोट्स बताऊंगा इंशाल्लाह। एक वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया है जिसमें 45 केजी के 3 खस्सी बकरे हैं और बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में है, 16,500 स्लाइटली नेगोशिएबल। तो वो वीडियो का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, उस वीडियो को भी देखिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं मुंबई से बकरे लेने के लिए। तो इंशाल्लाह वो वीडियो देखिए और उसमें जो नंबर प्रोवाइड किया गया है उसे कांटेक्ट कीजिए। तो बताइए आपको आज का वीडियो कैसा लगा, आपका फीडबैक दीजिए, वीडियो के बारे में कमेंट कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Until then, peace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.